एक गांव की छत पर एक प्यारी सी बिल्ली मीठी और एक नन्ही चिड़िया पीहू की अनोखी दोस्ती थी। हर सुबह पीहू मीठी को गाना सुनाने आती और मीठी प्यार से उसकी ओर देखती। एक दिन पीहू बहुत थकी हुई दिखी। मीठी ने उसे अपनी गोदी में सुला दिया। पीहू ने धीरे से कहा, शायद ये मेरी आखिरी सुबह है मीठी, मेरे पंख अब उड़ने लायक नहीं रहे। मीठी की आंखें नम हो गईं। वो कुछ नहीं बोली, बस पीहू को अपने पंजों में धीरे से दबा लिया, जैसे दुनिया की सबसे कीमती चीज को थामे हो। अगले दिन पीहू नहीं आई, लेकिन मीठी आज भी हर सुबह आसमान की ओर देखती है, जैसे उसकी सबसे प्यारी दोस्त फिर से लौट आएगी।